तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मेरे पास बाइक है 2020 मॉडल सिमको और मैं इसको बेचना चाहता हूँ। अगर किसी भाई को भी ये चाहिए तो मैं नीचे अपना टिकटॉक का लिंक लगाता हूँ, उधर आ जाओ, मुझे मैसेज करो। बहुत मुनासिब प्राइस है, सिर्फ 35,000। जिस भी भाई को चाहिए सिर्फ 35,000 में मिल जाएगी। मीरपुर आज़ाद कश्मीर में मेरा ताल्लुक है, इसको नंबर लगा हुआ है। इसका सारा कापी कागज़ जो है वो क्लियर है। जिसको भी चाहिए यूट्यूब पे आ जाओ, वो टिकटॉक पे आ जाओ। ये देखो, बिल्कुल ये इंजन से बिल्कुल जेन्युइन है, इसके इंजन में कोई भी काम नहीं हुआ, बस बार बार से मॉडिफिकेशन थोड़ी बहुत हुई है जो है। बाकी इसका जेन्युइन सामान, डबल सामान में ये मौजूद है। तो आ जाओ भाई और ले लो इसको। इसका जेन्युइन हर चीज़ मेरे पास मौजूद है। जेन्युइन टैंकी टापे इशारे तक मौजूद है। बाकी अगर जिस भाई को भी चाहिए तो आ जाओ और ले लो। वस्सलाम।